हाय गाइस, इस वीडियो में आपको बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। तो जैसा कि ये पंखा काफ़ी स्पीड में चल रहा था और इसमें कोई वैसी प्रॉब्लम है नहीं, तो इसमें क्या ख़र्चा लगने वाला है आप देख सकते हो। बंदा उतार के ले आया है, बोला ये बहुत स्पीड से चल रहा है और खच खच की आवाज़ कर रहा है, तो इसमें क्या दिक्कत हो सकती है तो हम इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाले हैं। तो जैसा कि देखिए, ये झटके मार मार के चल रहा है ना, खच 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 खच। ऐसे बहुत कॉमन प्रॉब्लम आती है जो कि बंदे ला के वायरिंग चेंज करवा लेते हैं, ये वगैरह बोलते हैं ये प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम थी। लेकिन आपके सामने हम ये वीडियो बना रहे हैं ताकि आपको नॉलेज मिल सके, पता लग सके कि पंखे में ऐसी प्रॉब्लम आती है तो क्या ख़राब होता है, क्या वायरिंग चेंज होगा या शाफ्ट चेंज होगा, क्या दिक्कत है। तो वीडियो के साथ आप बने रहें, लास्ट तक वीडियो को देखें क्योंकि 2-2.5 मिनट की वीडियो है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है। तो वायर को हम इसको अलग कर लेते हैं और इसके बाद इसको हम खोल के दिखाते हैं। तो देखिए ढक्कन आसानी से निकल गया। तो इसमें प्रॉब्लम क्या थी, अब नीचे की भी देख लेते हैं कि इसकी सीट तो लूज़ नहीं है। तो एक बार हथौड़ी से ये देखिए ये निकल गया है, मतलब नीचे की सीट जो है वायरिंग सपोर्ट है, सही है। ऊपर की जो ढक्कन था वो लूज़ था, इस वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ रही थी। इन्होंने क्या किया था कि वाइंडिंग भी करवा लिया, तब भी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। तो देखिए ये रेती से ऐसे कट मारना पड़ेगा, जब कट मार देंगे यहाँ तो स्क्रैच हो जाएगा थोड़ा। इसके बाद फिर ढक्कन को हम बंद करेंगे तो आसानी से सही सेट हो जाएगा। तो देखिए अब ये जो है पंखा स्टेटर जो है सही से घूम रहा है, इसमें कोई वो दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे हमने थोड़ा कट मार दिया है चारों साइड से ताकि वायरिंग जो है अच्छे तरीके से लग जाए और झटके ना मारे, आवाज़ ना आए। तो ये प्रॉब्लम ऐसी ही होती है, लोग क्या करते हैं कि वायरिंग चेंज कर देते हैं और बोलते हैं कि सही हो गया 150 रुपये दो। तो इसमें आपने देखा क्या प्रॉब्लम थी। अब इसको हम क्या करते हैं, सेट कर लेते हैं। तो दोस्तों एक हाथ से मैंने वीडियो बना रहा, एक हाथ से मैं अभी फ़ोन को पकड़ रखा हूँ, इस वजह से थोड़ा दिक्कत हो रही है। तो अब इसको थोड़ा रोक के और ढक्कन को फिट कर लेता हूँ। अब देखिए ये सही घूम रहा है। अब इसको हम क्या करेंगे, लगा लेते हैं इसमें काउंटर में साइड में और इसको चला के दिखाते हैं कि इसमें कोई आवाज़ है कि नहीं। तो देखिए अब इसके तार जॉइंट कर देता हूँ और हम सीरीज़ से अभी चेक कराएंगे आपको। तो देखना, यदि वीडियो आपको अच्छी लगे, जानकारी मिले तो तब हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना। तो देखिए अब देखिए इसमें कोई आवाज़ है, कोई आवाज़ नहीं, एकदम स्मूथ चल रहा और ना कोई इसमें आवाज़ भी नहीं आ रही। तो अब ओके हो चुका है। तो इसमें क्या खर्चा लगा, कुछ भी खर्चा नहीं लगा। तो आप अपने सामने पंखा को रिपेयर करवाएं ताकि इसमें क्या दिक्कत थी आपको भी पता लगे और आपका पैसा बच सके कि कितना पैसा लगेगा। तो आपने देखा तो आपने देखा इसमें ज़्यादा कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। यदि पंखे में आपकी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप हमारे चैनल पे जाके कमेंट करिए कि सर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, कैसे पंखा सही करें, क्या हो सकता है दिक्कत। हम आपको कमेंट के माध्यम से बता देंगे, ज़रूर बताएंगे।